गाड़ी का जो प्रोडक्शन है वो कई सालों पहले बंद हो गया था। तो ये जो कार थी ये काफी ज्यादा लिमिटेड है पूरे वर्ल्ड के अंदर, यानी कि जिन लोगों के पास ये कार है बस उनके पास ही, आप नई नहीं खरीद सकते हैं। काफी सारे लोगों को कमेंट थी क्या ये मिस्टर इंडियन हैकर की कार है, तो गाइस मैं बता दूं ये मिस्टर इंडियन हैकर की कार नहीं है। मिस्टर इंडियन हैकर ने सिर्फ इसके साथ वीडियो बनाया है। इसका ओनर है जॉय पोस्टल। और गाइस क्या हो अगर इस गाड़ी के साथ एक्सपेरिमेंट किया जाए जिस तरह से थार के साथ किया गया था उसी तरह से, आप लोगों को मजा आएगा या फिर नहीं, कमेंट करके जरूर बताना गाइस। मुझे तो बहुत मजा आएगा अगर इस तरह से हो जाए। तो भाई हमें मिस्टर इंडियन हैकर कभी भी सरप्राइज दे सकते हैं और कुछ भी हो सकता है।